तो क्या नाम है आपका? मेरा नाम राम किशोर है। राम किशोर जी, कहाँ से आते हैं? हम जुनिया के पास टिकरी मनोरी से। टिकरी मनोरी से। जी। चाचा क्या दिक्कत रहा करती थी आपको? हमें खांसी सही नहीं होती थी। हाँ और पैरों में दर्द होता था। हाँ। और बुखार टाइप, जैसे नाक बहने की एलर्जी टाइप की होती है। नाक बहने की एलर्जी, खांसी ठीक है नहीं होती थी कहीं, है ना? नहीं। और अब क्या स्थिति है चाचा दवा खाने से एंजल नेचर केयर संस्थान में? नॉर्मल है, अब नहीं आ रही। एकदम नॉर्मल है। हाँ। कितने दिन दवा खाई होगी आपने? लगभग 15 दिन हो गए। 15 दिन दवा खाई है ना? जी। ये आपने एंजल नेचर केयर संस्थान का इलाज किया है ना? जी, जी। आज 23/4/2023 को आए हुए हैं, जी, है ना? जी। तो अब बिल्कुल ठीक हो आप 100%, जी। है ना? जी। ठीक चाचा।